सत श्री अकाल, हाउ आर यू ऑल। दिस इज रुपिंदर एंड वेलकम टू माय चैनल लाइफ स्किल विद रुपिंदर। आज के वीडियो में ना मैं आपको बहुत अच्छी होम रेमेडी बताने वाली हूँ जो पान के पत्ते से होती है। विंटर्स आ गई हैं, सबको खांसी जुकाम कंजेशन की प्रॉब्लम हो रही है, चाहे बच्चे हैं चाहे बुजुर्ग हैं या बहुत बड़े हैं, सबको खांसी जुकाम हो रहा है। सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है खांसी जुकाम में कि सांस नहीं आती, कंजेशन बहुत ज़्यादा हो गया है, कफ बहुत ज़्यादा बन रहा है। इन सब का बहुत अच्छा बेहतरीन इलाज होता है पान का पत्ता। पान का पत्ता ना बहुत इजीली अवेलेबल है मार्केट में, कहीं भी आपको इजीली मिल जाएगा। इट इज़ रियली गुड। इसमें एक बहुत ही बेहतरीन कंपाउंड होता है जो हमारे को ना बहुत हेल्पफुल है, जिसका नाम है यूजिनॉल। यूजिनॉल जो होता है ना, ये हमारे कंजेशन को रिलीव करने का काम करता है। आपने मेरे कई पहले के भी वीडियोस में देखा होगा, यूजिनॉल जो होता है ना लौंग में भी प्रेजेंट होता है। ये सांस से होने वाली जो प्रॉब्लम्स है, आपको सांस आने में दिक्कत हो रही है, कफ जम गया है, कंजेशन की प्रॉब्लम है, उन सब में बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करेगा। हमको करना क्या है, पान का पत्ता लेना है, बहुत फ्रेश मिल जाता है इजीली। इसके साथ आपने एक अदरक का टुकड़ा लेना है और 2-3 आपको लौंग के दाने लेने हैं। इनसे एक बहुत अच्छा होम रेमेडी बताना मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले हम जानते हैं कि पान के क्या क्या बेनिफिट्स हैं। पान जो है ना एंटी इन्फ्लामेटरी होता है, एंटी माइक्रोबियल होता है, एंटीसेप्टिक गुण भी होते हैं इसमें। जो पान का पत्ता है, जो भी हमारी बॉडी में कंजेशन जमा हो गया है, बलगम जमा हो गई है, उसको रिलीव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। हमको क्या करना पड़ेगा, हमको एक पान का पत्ता लेना है, थोड़ा सा इंच ऑफ अदरक, थोड़ा सा लौंग, इससे हम एक बनाएंगे काढ़ा। जो काढ़ा हम प्रिपेयर करेंगे उसको आपको दिन में 1 से 2 बार इजीली आप ले सकते हैं। ऐसा करने से आपका वो जमा हुआ जो कफ है वो निकल जाएगा, बलगम है वो भी ठीक होगा, बहुत ज़्यादा नाक बंद हो रही है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, वो सारी प्रॉब्लम्स आपकी इजीली रिलीव होंगी। चलिए सीखते हैं हम इसको काढ़े को कैसे बना सकते हैं। हमने क्या करना है ना, एक पैन के अंदर पानी अच्छे से बॉईल करना है, उसमें आपने डाल देना है एक पान का पत्ता अच्छे से कट करके। फिर इसमें आपने ना 2 से 3 लौंग डाल देनी है और आपने डालना हुआ है क्रश्ड किया हुआ अदरक। ये जो आपका मटेरियल बनेगा, इसको आपने बहुत अच्छे से कम 5 से 7 मिनट अच्छे से बॉईल कर देंगे। इस बॉइलिंग वाटर को जब ये बॉईल हो जाए, 5 से 6 मिनट बॉईल हो जाए, ये हाफ कप जब रिड्यूस होके रह जाएगा, नाउ अब आपको इस पानी को पीना है। पान के पत्ते और लौंग और अदरक वाला वाटर इज रेडी। नाउ अब आप इसे पी सकते हैं सुबह शाम 2 बार। सुबह आपने उठ के 1 बार लेना है और रात को सोते टाइम आप ले सकते हैं, आधा कप ले लीजिए। इट इज़ रियली गुड। आपको ये लेने पे बहुत अच्छा रिलीफ आएगा। आप थोड़ा सा गरम पिएंगे। अगर छोटे बच्चों को देना है तो उनको ल्यूकवार्म दे दीजिए, ये देने से डीकंजेशन होगा, जितना भी कफ जमा हुआ है वो अच्छे से रिलीव हो जाएगा। सांस लेने में जो तकलीफ हो रही थी वो भी ठीक हो जाएगी। आई होप यू लाइक माई वीडियोज़। ये बहुत ही बेहतरीन है। इसको लेने से आपको सर्दियों से रिलेटेड, कफ से रिलेटेड, सांस लेने में जो तकलीफ थी, जुकाम से रिलेटेड प्रॉब्लम्स बहुत हद तक दूर हो जाएंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।